अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। थैंक यू। वेलकम बैक। आज फिर एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट ऐप के बारे में बताने वाला हूँ। हर किसी को एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर बहुत सी सेटिंग्स को यूज़ करने के लिए ज़रूरत पड़ती है। बहुत सी ऐसी सेटिंग्स होती हैं जिन्हें एंड्रॉयड फ़ोन में हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जैसे टॉर्च जलाना, बैटरी की स्टेटस चेक करना और दूसरी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें रेगुलरली यूज़ करनी पड़ती हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि आप कौन सी एक ऐप इंस्टॉल करके उस सारी की सारी सेटिंग्स को एक शॉर्टकट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। जस्ट वन क्लिक और आप जो चाहें वो करें। जस्ट वन क्लिक बैटरी स्टेटस चेक करें। जस्ट वन क्लिक टॉर्च ओपन कीजिए। टॉर्च ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मेन्यू में जाके फिर टॉर्च ओपन करनी पड़ती है। इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप जस्ट वन क्लिक करेंगे आपकी टॉर्च ओपन। बैटरी स्टेटस जानने के लिए आपको सबसे पहले मेन्यू में जाके फिर सेटिंग में जाके सेटिंग्स में जाने के बाद फिर आपको अपनी बैटरी में जाना पड़ता है, फिर उसके बाद जाके आपको सेटिंग्स चेंज करनी पड़ती हैं। सो गाइज़, इस ऐप में आपको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जस्ट एक वन क्लिक पे आप जो है अपनी बैटरी की टाइमिंग सेटिंग्स जो चाहे वो आप कर सकते हैं। यानी इस ऐप में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होने वाली जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको इकट्ठा करके एक ऐप बनाई गई है। सो गाइज़, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हर किसी को, हाँ, जितने भी यूट्यूबर्स हैं उनको सब्सक्राइबर की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं, ये वीडियो बना रहे हैं, तो रिटर्न में आप हमें सब्सक्राइब करके हमें इसका प्रमोट कर सकते हैं और इसका यूट्यूब वीडियो बनाने की बेनिफिट्स हमें दे सकते हैं आप। सो गाइज, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ आप लिखेंगे स्मार्ट टूल्स। स्मार्ट टूल्स, और ये देखिए मेरे पास एक ऐप आ गई है जिसका नाम स्मार्ट टूल्स है। 4.1 इसकी रेटिंग है और 1 मिलियन लोगों ने इसे इंस्टॉल किया है। तो बहुत ज़्यादा डाउनलोड्स हैं इसके, तो आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। सो गाइज़, जब तक ये इंस्टॉल हो रही है तब तक आप प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि मेरी जो भी नई लेटेस्ट वीडियो आएगी टेक्नोलॉजी के लिए तो वो डायरेक्टली आप तक पहुंचेगी बिना किसी दुश्वारी के। सब्सक्राइब करने से मुझे भी आपका सपोर्ट हासिल होगा, जो कि मेरा हक बनता है अगर मैं आपको इतनी वीडियोज़, इतनी मेहनत करके वीडियोज़ आपके लिए बनाता हूँ तो। तो गाइज़, ये हो गई है इंस्टॉल। अब इसे मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जो मैंने आपसे कही थी। देखिए गाइस, इसमें लेवल है, इसमें रूलर है, इसमें स्पीड है, इसमें साउंड है, इसमें लाइट है। देखिए लाइट ये लिखी हुई है, आप इसको लाइट को ओपन कीजिए आपकी लाइट चल जाएगी। आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ब्लिंक कर सकते हैं, जो भी है जस्ट वन क्लिक में। देखिए मैं अब इसे मिरर पे लेके आ रहा हूँ। मेरे पास मिरर भी है, आप इसको मिरर यूज़ कर सकते हैं, आप प्रोटेक्टर यूज़ कर सकते हैं, आप कलर चेंजिंग कर सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं वो सारी की सारी इसमें हैं। देखिए माइक्रोफोन भी है, स्कैनर भी है, आप किसी प्रोडक्ट को स्कैन करना चाहते हैं वो भी है, NFC रीडर भी है, कार्डियोग्राफ भी है। आप अपने हार्ट बीट को जो है वो यूज़ कर सकते हैं, आप मतलब कि चेक कर सकते हैं। इसके साथ जनरली एक थर्मामीटर है, कितना टेम्परेचर है, काउंटर है, आप काउंट करना चाहते हैं, टाइम पीरियड ट्रैकर है, कैलकुलेटर। यानी बहुत सी ऐसी ऐप्स हैं जो आप नॉर्मली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जनरली बहुत यूज़ हो रही होती हैं। सो गाइज़, इस ऐप को इंस्टॉल कीजिए और इसे यूज़ कीजिए और मुझे आप बताइए कि आपको कैसी लगी है मेरी वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। अगर आप कुछ भी आप कहना चाहते हैं तो कुछ भी चीज़ आपको समझ में ना आई तो प्लीज़ मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा।
सो गाइज नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।